मैं वीकली ब्लॉग देता हूँ आपको पाकिस्तानी। ओके बाय। Pull the trigger, ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Hey, what's up and welcome in this another vlog. I hope you're fine, good food and having fun. Right now I'm waiting for Anis because we are going to Cantt station. मुझे जाने दीजिए बाबूजी, प्लीज बाबूजी मुझे जाने दीजिए, बाबूजी प्लीज, बाबूजी प्लीज। जा सिमरन जा, जा जी ले अपनी जिंदगी, जा बेटा जा। Cantt station. Okay, we are here in Cantt station for just a shoot. We're not going anywhere. Right, Anis? Right. For today, I brought just to get some pictures from here. Yep. Yes, I came here just for the friends. For the friends or with the friends? With the friends. No, Yep. just because of the friends. Yeah, because he was not coming before, so I forced him. Then he said, okay, we're moving, and right now we're going inside of that. Let's see if we get some good pictures and good video shoots. I smiled at them and said she told me so fine. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so fine. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so fine. So right now Anis is taking the picture of him. So yeah, I did not introduce them all here. Right now I'm going to introduce them. आवाज़ कुछ ज़्यादा क्योंकि ट्रेन स्टार्ट हो गई है और बस ये अभी जाने को है यहाँ से। पीछे मुसाफिर आ गए, वेटिंग पे कोई जा रहा है, कोई आ गया है। द व्यू इज़ अमेजिंग। अगर आपको वाकई में शूट के लिए या एंजॉयमेंट के लिए ऐसे आना है, सो यू कैन कम हियर इन कैंट स्टेशन. नो वन विल स्टॉप यू. ओके, फर्स्ट हियर Ibrahim. He's Ibrahim with us. Your name? Nakib is here. And he name? Samir. Samir is here. And finally, at the last, Mr. Anis. Everyone knows him. The biscuit one, okay? They all are staring me. Oh my god. They all are just staring me. He's a man here. Okay, well, I'm the vlog camera. So that was, I say, great journey. Let them say bye to you all. They are going in. I'm going on my way. This was really tired. लेकिन मैंने वो सीन नहीं लिया. एक्चुअली जो सीन मुझे लेना था कि मैं यूँ खड़ा हो जाऊँ जिससे पटरी ऐसे ट्रेन पास हो जाए. But I could not do this, and train is going. I cannot stop that. But at least what can I do is nothing. चलो मेरी ट्रेन तो चली गई. आई विश कि मैं इसके ऊपर चढ़ पाता, लेकिन मैं यहाँ खड़ा होकर वो शूट तो ले ही सकता हूँ. ठीक है, तो ले लेते हैं. ठीक है, कम. Woo! Train is going. See, this is the train. Literally, I say this is very amazing. Oh wow, for me. That's a great view. They have gone. Woo! See, my hands are shivering. Why? इतना भागा वहाँ पे, उसके बाद इतना भागा यहाँ पे, उसके बाद कैमरा ऑन. थक गया हूँ ना. अनीस से एक सवाल पूछता हूँ, ठीक है? अनीस से जगह आई वांट टू आस्क यू अ क्वेश्चन. अच्छा, इधर आओ. जल्दी से जवाब देना है. ओके, सवाल है लेकिन इसका जवाब तुम्हें बहुत क्विकली देना है, जैसे कि 1 सेकंड के अंदर. ठीक है? सो अनीस, सब दूर करो ना, तुम सही से नजर आओ. गाय क्या पीती है? गाय पीती नहीं, खाती है. गाय पीती भी है. क्या पीती है? पानी. पानी. चलो, वैसे मैंने लोगों से पूछा है, वो बोलते हैं दूध. ओके,
लेकिन इसने सही दे दिया। चलो, you're intelligent man. Of course I am. मजाक कर रहा हूँ यार, तूने तो दिल पे ले लिया। अच्छा, ये मैं किसी और पे ट्राई करता हूँ, ठीक है? वहाँ से कुछ लड़के आ रहे हैं, उनसे पूछता हूँ। हाँ ठीक है। अच्छा, मैं तुम तीनों से एक सवाल, तीनों से नहीं एक ही से पूछ सकता हूँ, क्योंकि फिर वो प्लान फेल हो जाएगा। मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, उसका जवाब मुझे 1 सेकंड के अंदर देना है, ठीक है? 1 सेकंड में जवाब देना है सवाल का। आया ये ठीक है, मुझे नहीं आया तो छोड़ दे। वैसे इजी सवाल काफ़ी कॉमन है, लेकिन उसमें अब देख लें आप। क्या नाम है? गाय क्या पीती है? गाय पानी पीती है। पानी पीती है, जी बिल्कुल ठीक बोला इन्होंने। क्योंकि मैंने अभी कुछ लोगों से पूछा, मैंने कहा गाय क्या पीती है, तो दे वर सेइंग मिल्क, गाय दूध पीती है। लेकिन आपने बिल्कुल ठीक बोला है, सो दैट्स गुड। क्योंकि मैं बहुत सब्सक्राइब करता हूँ ना लोगों पर पाकिस्तान रेलवे के बारे में। हाँ, स्पेशली पाकिस्तान रेलवे। Also, he wants my channel, so right now I'm gonna write a channel. I should. There you go. Thanks. मैं वीकली ब्लॉग देता हूँ पाकिस्तानी। ओके बाय। यार वो गाय वाला प्रैंक किसी पे नहीं चल रहा है। परसों मैंने वीडियो बनाई थी, लेकिन मैंने अपलोड नहीं की थी। वहाँ पे मैंने पूछा, सो सम ऑफ द गाइस सेड दैट दिस इज व्हाट वी से मिल्क, ओके? बट एक इस मनूस ने ना गलत मिल्क नहीं बोला, पानी बोल दिया, बिकॉज ही इज इंटेलिजेंट। तुम्हारी इंटेलिजेंट यार नहीं चलती, क्यों हर जगह इंटेलिजेंट क्यों बनते हो? उन्होंने भी पानी बोला, इसने भी पानी कहा। देखिए, इंसान पानी पीता है, हवा गैस पानी चाहिए होता है। हवा गैस पानी जिंदा रहने के लिए नहीं, रोटी कपड़ा और मकान चाहता है हर इंसान। It looks very hard. It looks very hard when you take off. So guys, this is time to end up this vlog. We are moving. All guys are here waiting for me. Bye नहीं बोल सकते? हाँ बोल सकते। चलो, say bye you all. Allah Hafiz. Okay? Ending this vlog right now. अनीस, तुम्हारा गाना तो मैं पोस्ट करूँगा, ओके? अरे वो भी है अनीस। अनीस, इसको सुर में बोलो। रात होने को है, हम जाने को है। रात होने को है। ओके, और हम जाने को है। गुड। अब मैं बताऊँ, रात होने को है, हम जाने को है। रात होने को है, हम जाने को है। ओके